अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। ये ऑयल चेंज के लिए टोयोटा बेल्टा आई है। बेल्टा का ऑयल चेंज हो रहा है। ये इसका पहले ऑयल ड्रेन किया सारा। ऑयल इसका काफ़ी गंदा निकला था। ये इसका ऑयल ये इसका ऑयल फ़िल्टर अब खोलेंगे। टोयोटा का ऑयल फ़िल्टर लगा हुआ है, टोयोटा का ही फ़िल्टर लगाएंगे इसे। ये इसका ऑयल फ़िल्टर खोला। ये इसका अब एयर फ़िल्टर खोलेंगे। इसको अच्छी तरह पहले साफ़ करेंगे। ये इसको साफ़ किया अच्छी तरह। अब इसका ऑयल फ़िल्टर लगाएंगे। चैम्बर का नट लगाएंगे नीचे से। ये चैम्बर का नट लगाया। चैम्बर का नट लगाने के बाद इसको टाइट करेंगे अच्छी तरह। अब फ़िल्टर टाइट करेंगे अच्छी तरह। ये फ़िल्टर टाइट हो गया। अब इसका एयर फ़िल्टर अच्छी तरह अंदर से साफ़ करके इसको न्यू एयर फ़िल्टर लगाएंगे। ये इसको एयर फ़िल्टर लगाया। इसमें टोटल 3000 ऑयल डालेंगे। 3.5 लीटर ऑयल डलेगा। आधा लीटर निकालेंगे इसमें से। 4 लीटर का डिब्बा 3.5 लीटर गाड़ी में डालेंगे। 3.5 लीटर गाड़ी में डाल दिया।